लेटेस्ट फनी जोक। टीचर पप्पू से, होमवर्क क्यों नहीं किया? पप्पू, मैडम कल ब्लड डोनेट कर रहा था। टीचर, किसको? पप्पू, मच्छरों को। लेटेस्ट फनी जोक। बाप, बेटा लस्सी पिएगा? बच्चा नहीं। बाप, बेटा दूध पिएगा? बच्चा नहीं। बाप, बेटा जूस पिएगा? बच्चा नहीं। बाप, बिल्कुल माँ पर गया है, लगता है खून ही पिएगा। नो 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 नो। लेटेस्ट फनी जोक। पड़ोसी, यार तेरे घर से रोज हंसी की आवाज आती है, ये खुशहाल जिंदगी का राज क्या है? आदमी, मेरी बीवी मुझे जूतों से मारती है, लग जाए तो वो हंसती है, ना लगे तो मैं हंसता हूँ। खुदा का शुक्र है हंसी खुशी जिंदगी गुजर रही है। लेटेस्ट फनी जोक। आदमी अपने दोस्त से, यार मैं अपनी बीवी की वजह से दोजख में जाऊंगा, मुझे रोज उसकी वजह से झूठ बोलना पड़ता है। दोस्त, वो कैसे? वो रोजाना तैयार होकर पूछती है, मैं कैसी लग रही हूँ। लेटेस्ट फनी जोक। एक शख्स अपने दोस्त से शिकायत कर रहा था कि उसकी बीवी उससे हमेशा नाराज रहती है। दोस्त ने उसे मशवरा दिया कि औरत कितनी ही खफा क्यों ना हो, तारीफ से खुश हो जाती है। आज शाम के खाने पर उसके पकाए हुए सालन की तारीफ कर देना। चुनाचे उस आदमी ने शाम को पहला नवाला मुंह में लेते हुए कहा, आहा बेगम मज़ा आ गया, क्या गजब का सालन पकाया है। बीवी खाना छोड़कर रोने बैठ गई। खावन ने वजह पूछी तो बीवी ने कहा, तुमने मेरी किसी चीज़ की तारीफ नहीं की। खावन ने कहा, तुम्हारे सालन की तो तारीफ की है। बीवी बोली, ये तो मैंने होटल से मंगवाया है। लेटेस्ट फनी जोक। लड़की ने घर में दाखिल होते ही हंगामा खड़ा कर दिया, तमाम घर वाले फौरन इकट्ठे हो गए। बाप भी घबराते हुए पहुंच गया और लड़ीदा आवाज में बोला, क्या बात है बेटी, आज खैर तो? अबू जान, एक लड़का मुझे मुसलसल 2 माह से तंग कर रहा है। लड़की ने आंसू बहाते हुए कहा, मैं उस आवारा को अभी हालात में बंद करवा कर उल्टा लटकवा कर छतरोल करवाता हूँ, आजकल के लड़कों में तो ज़रा भी शर्म हया नहीं है। बाप ने नहायत गुस्से में कहा और जेब से मोबाइल फ़ोन निकाल लिया। बेटी ने उन्हें रोकते हुए कहा, नहीं अबू जान, मैं उससे भी ज़्यादा सख्त सजा देना चाहती हूँ। बाप हैरानगी से बोला, मगर वो क्या बेटी? अबू जान, वो ये कि आप उससे मेरी शादी करवा दें। लड़की ने चेहरे को सख्त करते हुए जवाब दिया। ये सुनते ही बाप ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटी तुम इंतकाम के मामले में बिल्कुल अपनी माँ पर गई हो।